हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो आज का व्लॉग ये है। आपको पता है कि KTM RC 125 आ चुकी है मार्केट में। सो अभी हम दोनों जा रहे हैं उस बाइक का एक छोटा सा वॉक अराउंड वीडियो बनाने। सो मिलते हैं KTM के शोरूम में। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna. सो गाइस, अभी मेरे सामने है KTM RC 125। सो इस बाइक में कोई भी चेंजेस नहीं है कंपेयर टू RC 390 और 200 के इन टर्म्स ऑफ लुक्स में। एग्जैक्टली सेम कॉपी है, सिर्फ इंजन में थोड़ा डिफरेंस किया है इन लोग ने, जो कि इंजन है 125 सीसी का, जिसमें आपको मैक्स पावर मिल रहा है 14.3 bhp का और टॉर्क मिल रहा है 12 न्यूटन मीटर्स का। सो अभी अगर इसकी ब्रेकिंग की बात करें तो 125 सीसी में इसके बहुत अमेजिंग ब्रेक्स है, बहुत अच्छा कंट्रोल है। इसमें 300 mm का डिस्क ब्रेक है और जो इसके फोक्स हैं वो अपसाइड डाउन है और वो भी WP के फोक्स हैं, तो बहुत अमेजिंग क्वालिटी है। और इसकी जो टैंक कैपेसिटी है वो कुछ अराउंड 10.5 लीटर्स की है। अगर बात करें इसके ग्राफिक की तो KTM 125 सीसी में सबसे बेस्ट ग्राफिक्स दे रहा है और ये दो कलर्स में अवेलेबल है, ब्लैक एंड वाइट। और इसका एक शोरूम प्राइस है कुछ अराउंड 1,46,000 और इसका ऑन रोड प्राइस है कुछ अराउंड 1,73,000। मुंबई प्राइस है ये। और इसमें दो प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स दिए हैं विद DRL, जैसा एग्जैक्टली सेम KTM RC 390 में आता है और RC 200 में। तो अभी हम बात करेंगे इसके इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर की, जो एग्जैक्टली सेम है RC 390 और RC 200 के जैसा ही है और कोई डिफरेंस नहीं है इसमें। इवन इसकी जो सीट की डिज़ाइन है वो एग्जैक्टली सेम है RC 390 और RC 200 जैसी ही है। और जो इसका पिलियन सीट है वो थोड़ा सा ज़्यादा टफ़ है कंपेयर टू RC 390 एंड RC 200, मुझे ऐसा लगता है। जैसे कि आप देख रहे हो, कुशन बहुत टफ़ है और जो इसका जो राइडर सीट है वो बहुत सॉफ्ट है। इसके रेयर डिस्क की साइज़ है 230 mm और ये ABS सेंसर के साथ आता है। अभी मैं आपको इसका इंस्ट्रूमेंटल पैनल दिखा रहा हूँ, जो कि एग्जैक्टली सेम है RC 390 और 200 जैसा। और अब मैं आपको इसका एग्जॉस्ट नोट भी सुना देता हूँ। सो गाइज़, मुंबई में बारिश हो रही है, आपको थोड़ी आवाज़ आ रही होगी बैकग्राउंड में, टिप टिप टिप। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले। लाइक लाइक लाइक। बाय बाय।